सा बेटर हुआ है 5 सेशन में? पेन बहुत कम है, फर्स्ट सेशन से रिलीफ था। फर्स्ट मैं आया ही इसलिए था क्योंकि 2 दिन से सो नहीं पा रहा था। फर्स्ट सेशन के बाद से ही पेन में इतना रिलीफ आया कि आई कुड स्लीप। तो उसके बाद से धीरे धीरे आई न्यू कि गर्दन मेरा पोस्चर जो बॉडी का था वो ठीक नहीं था। तो इट हैज़ ऑल्सो इम्प्रूव माई एक्ने हैज़ हीट। तो 90% ठीक हो गई, वो है इसके देखिए, अगर बॉडी में इन्फेक्शन होगा, एलर्जी होगी, यानी कोई भी बीमारी हो, किसी चीज़ को नहीं, आप देखना आपकी हर बीमारी ठीक हो जाती है। My name is Acctive and I'm 22 years old and I'm a student, final year MBBS student. और लोगों के लिए क्या मैसेज है? Guys, the best doctor है. Yeah, a big thumbs up.